दोस्तों आपको अपनी वॉइस रिकॉर्ड करने की जरूरत ही ना हो एंड उसके बाद भी आप अपनी वॉइस में कार्टून एनिमेशन वीडियोस बना पाओ, फिर चाहे आप कितने भी भीड़ भाड़ वाले इलाके में क्यों ना हो, रोड पर चलते फिरते आप अपनी वॉइस में एनिमेशन वीडियोस बना पाओगे। और सबसे बड़ा क्वेश्चन ये आता है कि ये होगा कैसे, मतलब हम बिना वॉइस को रिकॉर्ड किए कैसे एनिमेशन वीडियो बना सकते हैं, वो भी खुद की वॉइस में। तो आने वाले कुछ सेकेंड्स में मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस सिखाऊंगा कि कैसे आप वॉइस को बिना रिकॉर्ड किए अपनी वॉइस में कार्टून एनिमेशन वीडियो बना पाओगे एंड ये 100% पॉसिबल होगा। और जो लास्ट में वीडियो